इसमें हमारा सही साउंड आ रहा है, लेकिन ये दूसरा वाला जो चैनल है इसमें हमारा ख़राब साउंड आ रहा है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों, एक भाई का कमेंट आया था कि हमारे पास जो 4440 का एम्पलीफायर है उसमें एक चैनल से हमारा क्लियर साउंड आता है और दूसरे से क्लियर साउंड नहीं आता है, जबकि जो क्लियर साउंड नहीं देता है उस आईसी को उसने 2-3 बार रिप्लेस किया फिर भी वही प्रॉब्लम है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? तो देखिए दोस्तों, कोई सा भी जो हमारा एम्पलीफायर होता है वो ज़्यादातर स्टीरियो होता है। यहाँ पे मैंने चेक करने के लिए मैंने यहाँ पे क्लास डी का ये एम्पलीफायर रखा है। तो यहाँ पे मैंने 4440 को लेकर ही ज़्यादातर बात किया है, लेकिन यहाँ पे मैं यूज में लूँगा ये वाला एम्पलीफायर। इसके जगह पर आप कोई भी एम्पलीफायर ले सकते हो। मैंने यहाँ पे आपको समझाने के लिए जो है ये वाला बोर्ड यूज किया है, क्योंकि इसमें वायरिंग करने का जो तरीका है दोस्तों बहुत ही सिंपल है, इसलिए मैं इसको यूज कर रहा हूँ। बाकी आप इस प्रॉब्लम को किसी भी एम्पलीफायर के साथ कंपेयर कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मैं इस एम्पलीफायर के साथ प्रॉब्लम बता रहा हूँ। अगर आपके पास 6283 हो, 4440 हो, 3055 हो, 5200 हो, कोई सा भी एम्पलीफायर हो, प्रोसेस सेम रहता है दोस्तों। तो आइए मैं सबसे पहले प्रॉब्लम चेक करके दिखा देता हूँ कि प्रॉब्लम हमारा कहाँ से कैसा आता है। तो मैं यहाँ पे इसमें सप्लाई दे देता हूँ इस एम्पलीफायर में। और दोस्तों, यहाँ पे एक ये भी प्रॉब्लम होता है कि आजकल के जितने भी ऑडियो पैनल आते हैं उसमें यहाँ पे जो ये कनेक्टर देख सकते हैं ऑडियो आउटपुट वाले, उसी सेक्शन में जो है एंटीना का जो है पॉइंट दे दिया रहता है। तो बहुत लोग सीधे लेकर इसमें डाल देते हैं एंटीना वाले को लेके। अगर आप एंटीना वाले में लगा देते हो तो ये हमारा एक चैनल छूट जाएगा। इस वजह से भी जो है आपका एक स्पीकर में साउंड आता नहीं है, और आता भी है तो ख़राब आता है। तो यही आपको देखना है, एंटीना वाले को छोड़कर बाकी जो हमारा लेफ्ट राइट है उस वाले में लगा देना है। यहाँ पे मैं सप्लाई दूंगा अलग से एक बैटरी से। यहाँ पे मैं साउंड को कम कर लूँगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने कोई पोटेंशियोमीटर नहीं लगाया है, तो ये डायरेक्ट जो ज़्यादा साउंड बंद हो जाता है कोई सा भी एम्पलीफायर। यहाँ पे मैं सॉन्ग प्ले करूँगा, उसी के बाद पता चलेगा कि हमारा जो प्रॉब्लम है किस प्रकार से आता है। Play by USB drive. ये जो हमारा स्पीकर है इससे साउंड आ रहा है सही और इससे ख़राब आ रहा है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, यहाँ पे हमारा 2 चैनल है, इसमें हमारा सही साउंड आ रहा है, लेकिन ये दूसरा वाला जो चैनल है इसमें हमारा ख़राब साउंड आ रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारा जो आईसी है वो ख़राब है। बहुत ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि आईसी भी ख़राब होता है, लेकिन आईसी भी अगर आप चेंज कर देते हो फिर भी ऐसा प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम आपका जो है कहाँ से होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसको मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। आपने जैसा कि देखा कि प्रॉब्लम किस प्रकार से यहाँ पे हो रहा है। एक चैनल पे हमारा जो है साउंड क्लियर नहीं आता है, बिल्कुल ख़राब साउंड आता है, और एक चैनल पे हमारा बिल्कुल सही साउंड आता है। तो यहाँ पे अगर हम इसको मान के चले कि ये हमारा 4440 है और इस पे ऐसा प्रॉब्लम है, तो इस चैनल पे अगर आपका ख़राब साउंड आ रहा है और आईसी भी आपने 1-2 बार चेंज कर दिया फिर भी ऐसा प्रॉब्लम है, तो ये प्रॉब्लम कहाँ से होगा दोस्तों? ये जो हमारा ऑडियो पैनल होता है इसके लेफ्ट और राइट वाले चैनल पे कोई हमारा एक चैनल ख़राब होता है, इसी के कारण ऐसा होता है। यहाँ पर मैं दूसरे वाले मॉड्यूल को लगाकर इसमें दिखा देता हूँ। मैं पहले इसमें सप्लाई देता हूँ और यहाँ पे वॉइस को मैं कम कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि दोनों चैनल पे हमारा जो है अच्छा साउंड आ रहा है। मैं यहाँ पे आपको एक बार फिर से चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए, इस चैनल से भी हमारा सही साउंड आ रहा है और इस चैनल से भी हमारा सही साउंड आ रहा है। तो ये जो हमारा पैनल है दोस्तों, ये हमारा बिल्कुल दोनों चैनल सही है, लेकिन इस पैनल पे हमारा जो है क्या एक चैनल हमारा ख़राब है।
तो बहुत ऐसे कंडीशन में क्या होते हैं कि इसमें आप देखेंगे, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे ये हमारा लेफ्ट चैनल ले लेते हैं और ये राइट चैनल ले लेते हैं, तो और आईसी से जो हमारा आउटपुट होता है इसके बीच में हमारा जो है एक पीएफ लगा होता है दोनों चैनल पे। ये हमारा कभी क्या होता है कि ख़राब हो जाता है, इसके वजह से भी ऐसा होता है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता है। तो मान के चलिए कि अगर आपका इस चैनल से ख़राब है तो आपको इसको शॉर्ट करके देखना है। अगर ये ख़राब रहेगा तो ये साउंड क्लियर दे पाएगा। कभी कभी क्या होता है कि पीएफ ना ख़राब होके ये जो इंटरनल प्रॉब्लम है इस आईसी से होने लगता है। तो ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों आपको ठीक नहीं होगा। अगर आप ऐसे एम्पलीफायर लगाते हो जहाँ पे सिर्फ एक चैनल का काम है, वहाँ पे आप इस मॉड्यूल को यूज में ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि एक चैनल ख़राब हो गया तो ये हमारा जो मॉड्यूल है बिल्कुल ख़राब हो चुका है। ऐसे एम्पलीफायर बनाते हैं जिसमें सिर्फ सिंगल चैनल का काम है, वहाँ पे आप इसको यूज में ले सकते हो। मैं यहाँ पे आपको चेक करके दिखा देता हूँ पीएफ को शॉर्ट करके, हो सकता है तो साउंड आए या ना आए। तो दोस्तों यहाँ पे जो है पीएफ को शॉर्ट करने पे भी जो है ये हमारा काम नहीं कर रहा है। मतलब ये जो हमारा प्रॉब्लम है एक चैनल का हमारा इंटरनल प्रॉब्लम है, ये आईसी से यहाँ पे फॉल्ट है, आप इसको सही नहीं कर सकते हैं। अगर यहाँ पे पीएफ का प्रॉब्लम रहता तो शॉर्ट करने पे हमारा आवाज़ जो है अच्छा आउटपुट दे पाता, लेकिन यहाँ पे पीएफ का प्रॉब्लम नहीं है, आईसी में ही प्रॉब्लम है। तो ऐसे प्रॉब्लम दोस्तों आपको ज़्यादातर किस कंडीशन में होता है, जैसे आप जो है किसी एम्पलीफायर को असेंबल कर रहे हो और वहाँ पे कभी क्या होता है कि गलती से इसमें पावर सप्लाई चला जाता है, जैसे पॉजिटिव हो, बीच वाला से तो हमारा नेगेटिव रहता है ये ग्राउंड वाला, और दूसरा जो हमारा चैनल होता है उसमें कहीं से जो हमारा सप्लाई आ जाता है, इसके वजह से ऐसा प्रॉब्लम होता है। और ये प्रॉब्लम 98% उसी के कारण होता है। और जैसे आईसी अगर ख़राब होता है, जैसे इसमें बेस टेबल लगा होता है, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि डायरेक्ट इसको जो है एम्पलीफायर के साथ चलाते हैं बिना पोटेंशियोमीटर को यूज करके। तो कभी क्या होता है कि आईसी जब ख़राब होता है तो आप देखोगे कि पिन से जो है ऑटोमेटिक जो है वोल्टेज ड्रॉप होने लगता है। उस कंडीशन से भी जो है यहाँ पे ये प्रॉब्लम इसमें आने लगता है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।